दोस्तों इस वक्त हम लोग निकल चुके हैं पार्क से और अभी हम लोग जा रहे हैं घर की तरफ। असल में ये मोबाइल है जाकिर भाई का, ये गिर चुका था पानी में। ये आप लोग देख सकते हैं पीछे कैमरे की तरफ से यहाँ पे पानी लगा हुआ है, ये पानी में गिर चुका था। पाउच असल में जो मैंने लिया था ना वो खुल